एक गांव में रहीम नाम का एक किसान रहता था। उसके पास शेरू नाम का एक वफादार कुत्ता था। शेरू दिन रात किसान का साथ देता, खेतों की रखवाली करता और हर बात मानता। लेकिन रहीम बहुत जालिम था। वो शेरू को मारता, भूखा रखता और कड़ी मेहनत करवाता। एक दिन रहीम बहुत बुरी तरह बीमार पड़ गया। दवा, देसी इलाज सब बेअसर हो गए। रहीम बिस्तर पर बेहोश पड़ा रहा। तब शेरू पास के शहर गया और बड़ी मुश्किल से एक खास दवा ले आया जो एक दूर के हकीम से मिली थी। शेरू ने वो दवा रहीम को दी। अगली सुबह रहीम चमत्कारिक रूप से ठीक हो गया। उसे अपनी गलती का एहसास हुआ। उसने शेरू से माफी मांगी और वादा किया कि अब कभी उस पर जुल्म नहीं करेगा।